मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा और अन्य अलग अलग इलाकों में एक खांसी की सिरप ने बच्चों की जान ले ली है। तमिलनाडु में बनी ये दवाई श्रेयसन फार्मा की ये दवाई इतनी जहरीली हो सकती थी किसी को पता नहीं था, लेकिन ये जहरीली हुई तब पता चला कि इसके जहर से 19 बच्चों की जान चली गई। हैरान करने वाले आंकड़े हैं और पूरे देश भर को इस घटना ने हिला कर रख दिया है। छिंदवाड़ा में अभी भी कुछ बच्चों का इलाज चल रहा है, लेकिन इस घटना से पूरे देश में क्या मैसेज गया है ये समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा पूरे देश भर में इससे लोग डरे हुए हैं, अपने बच्चों को सुरक्षित रखने की कोशिश कर रहे हैं। मध्य प्रदेश सरकार ने बड़ी कार्रवाइयाँ की हैं, एक SIT बनाई है और मध्य प्रदेश सरकार की SIT तमिलनाडु जा रही है, जांच कर रही है, वो अलग विषय है। छत्तीसगढ़ की अगर बात करें तो छत्तीसगढ़ सरकार ने 2 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी की दवाई लिखने पर, उनको खांसी की दवाई पिलाने पर बैन लगा दिया है। इस पूरे घटनाक्रम के बारे में, इस पूरे घटनाक्रम से कई सवाल उठते हैं और उस जनता बोले में हम उन सवालों के जवाब लेंगे जो इस फील्ड के एक्सपर्ट हैं। डॉक्टर जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं और उस लाइन में लगातार काम कर रहे हैं। सबसे पहले आपसे समझने की कोशिश करेंगे इस पूरे घटनाक्रम को, आपके नॉलेज में है मध्य प्रदेश का घटनाक्रम, इस पूरे घटनाक्रम को आप कैसे देखते हैं? देखिए, जो घटनाक्रम हुई जिसमें जिन बच्चों की मौत हुई उसके लिए हमारी तरफ से पूरी हमदर्दी है। दूसरी बात, कोई डॉक्टर किसी भी मरीज के लिए गलत चीज़ लिखता नहीं है, ना ही कोई गलत इंजेक्शन प्रिस्क्राइब करता है, ना कोई गलत सिरप लिखता है। वो जिस बीमारी को जानता है उसके बारे में जो मेडिसिन है स्पेसिफिक, उसके बारे में वो लिखेगा और ट्रीटमेंट के लिए वो बोलेगा कि आप दवाई यहाँ से लीजिए या काउंटर से लीजिए, जहाँ से मिले ये दवाई लीजिए। और कोई भी डॉक्टर ऐसी दवाई नहीं लिखता है जिसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा हैं, जो ट्रायल में फेल है, ऐसी दवाई कभी नहीं लिखता है। दूसरी चीज़, जो दवाई मार्केट में आई है डॉक्टर यही समझता है कि ये दवाई जो है ट्रायल में पास हुई होगी, सरकार ने उनको मान्यता दी होगी, ड्रग कंट्रोलर डिपार्टमेंट ने उनको मान्यता दी होगी, तभी ये जो दवाई है वो मार्केट में बिक रही है। मतलब ये दवाई जो है आम आदमी के लिए सेफ़ है, क्योंकि 4 से 5 फेज़ होते हैं किसी भी ड्रग ट्रायल के लिए। वो फेज़ से गुजर कर वो ड्रग मार्केट में आती है, तो डॉक्टर यही समझता है कि ये ड्रग अगर मार्केट में आई है तो ड्रग सही है। ऐसे ही जान के उन डॉक्टर साहब ने वो दवाई लिखी। अनफॉर्चुनेटली उस दवाई में अंदर क्या था वो किसी को नहीं पता, ना तो डॉक्टर को पता है। वो पता रहेगा जहाँ से वो दवाई बन के आई है। ऐसे जगह उस दवाई के कारण कुछ बच्चे लोगों की मृत्यु हुई, इसके लिए हमारी पूरी हमदर्दी। लेकिन इसके लिए किसी एक डॉक्टर को बलि का बकरा बना के मुद्दे को दबाने की कोशिश करना बहुत ही गलत बात है। उसके लिए तो जहाँ से वो दवाई बनी है वो डिपार्टमेंट के अधिकारी, स्वयं स्वास्थ्य मंत्री इसके लिए जिम्मेदार होंगे। क्या उनके ऊपर कुछ कार्रवाई हुई? किसी अधिकारी के ऊपर नहीं हुई। डॉक्टर को सस्पेंड कर दिया गया और उनके ऊपर FIR कर दी गई और मुद्दे को दबाने की कोशिश की जा रही है। इससे मुद्दा दब जाएगा, डॉक्टर को गिरफ्तार कर लिया और छोटी मोटी कार्रवाई अब तक दिखी है। मध्य प्रदेश की बात करें, छत्तीसगढ़ में भी एक कार्रवाई हुई है कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को किसी भी प्रकार की कफ सिरप नहीं दी जाएगी। इस पूरे घटनाक्रम, अब चूँकि आप लोग स्पेशलिस्ट हो, इस फील्ड के हो, क्या देख पा रहे हैं इस पूरे घटनाक्रम के पीछे? देखिए, डॉक्टर की गिरफ्तारी और डॉक्टर के ऊपर FIR करना और उसको तत्काल ये जनता को ये दिखाने के लिए कि हमने कार्रवाई ली है। ये वाइट कॉलर को आज का नहीं, ये पहले से चला आ रहा है। मैं इसके पर छत्तीसगढ़ में बात करता हूँ। इससे पहले छत्तीसगढ़ में आँखफोड़वा कांड हुआ, नाम दिया गया आँखफोड़वा कांड, गर्भाशय कांड हुआ, सबकी जांच हुई। आप देखेंगे जब वो जांच हुई उस समय तत्काल जो है डॉक्टर को गिरफ्तार किया गया, डॉक्टर के खिलाफ गिरफ्तारी की गई। तो क्या वाइट कॉलर ही पहला जो है बलि का बकरा है जिसको अब तो तत्काल गिरफ्तार करेंगे? आप देखेंगे जब इन सारी सब कोर्ट से जब होकर निकला तो जितने भी डॉक्टर थे सब बरी हुए। सिप्रोसिन कांड में क्या हुआ था, पहले तुरंत डॉक्टर को जो है गर्भाशय कांड के नाम से गिरफ्तार कर लिया गया। लास्ट में जब निर्णय आया तो ये पता चला कि दवाई में ही जहर मिला हुआ था, जो सिप्रोसिन था उसमें रेड पॉइजन मिला हुआ था। आज भी कप सिरप जो है उसमें भी ऐसी कोई जहरीली दवाइयाँ पाई गई होंगी जिस कारण से जो बच्चे हैं उनकी मृत्यु हुई। तो क्या इसके लिए जिम्मेदार डॉक्टर है? डॉक्टर जिम्मेदार कभी नहीं है, परंतु जिम्मेदार वो लोग हैं जो सरकार में बैठे हैं, जो इस दवाई को अप्रूव करते हैं। डॉक्टर के टेबल में पहुंचने से पहले दवा जो है 6 जगहों से गुजरता है। स्वास्थ्य मंत्री अप्रूव करता है कि स्वास्थ्य मंत्री को सस्पेंड कीजिए, स्वास्थ्य मंत्री अपना पद छोड़े। उसके बाद वो IAS जो उसका सचिव है, जिसके पीछे ये पूरा परिचय है, पूरा जो है खरीदारी का जो है वो सस्पेंड, उसको सस्पेंड किया जाए, उसको गिरफ्तार किया जाए। ड्रग कंट्रोलर
जो इस चीज़ को नियंत्रण करता है कि कौन सा दवा जो है सही है कि कार्रवाई की अगर बात करें डॉक्टर साहब, तो कार्रवाई तो लगभग हुई है। स्वास्थ्य विभाग के जो सचिव हैं उन पर भी कार्रवाई हुई है, और डॉक्टर, ये तो शुरुआती तौर पर जो सरकार कर सकती थी कर दी। अब बात आती है 19 बच्चों की मौत की। हम उस पर डिस्कस करने के लिए पूरे देश भर को हिला दिया इस घटना ने। जी देखिए, इसीलिए ही तो ये सब चीज़ें, ये हम इन चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं। ये ऐसा चीज़ है जिसको रोका जा सकता है। ये फेलवर है गवर्नमेंट का, सरकार यहाँ फेल हुई है। जब इतने लेवल से कोई दवाइयाँ होकर गुजर रही है, आप उसको खरीदने से पहले, और जब वो मार्केट में आता है उससे पहले उसको कितने फेसों से ट्रायल करके निकाला जाता है, वैसी दवाइयाँ यहाँ पे जहरीली साबित हो जा रही है। इसका मतलब साफ है कि कहीं ना कहीं पैसों का लेन देन सरकार में जो लोग बैठे हैं उन्होंने किया, और उसकी भुगतना गरीब आदमी जो सरकारी जहाँ पर इलाज करा रहा है उन सारे 19 बच्चों को भुगतना पड़ रहा है। बिल्कुल, काफ़ी महत्वपूर्ण बात है जो गरीब बच्चे हैं, क्योंकि ज़्यादातर इलाका गरीबों का जो स्वास्थ्यगत कारणों से अगर हॉस्पिटल जाता है तो वो सरकारी हॉस्पिटल ही आता है। देखिए, मध्य प्रदेश का जो छिंदवाड़ा में जो घटना हुई है उसके लिए हम बहुत दुखद हैं कि ऐसा घटना होना ही नहीं चाहिए। छोटे छोटे बच्चों की जो घटना हुई है वो अपूर्णीय क्षति है, और इसमें डॉक्टर किसी भी हालत में दोषी नहीं है, क्योंकि डॉक्टर के पास दवाई लिखना एक अलग चीज़ है। दवाई कहाँ से सप्लाई हो रहा है, कहाँ मैन्युफैक्चर हो रहा है, कैसे उसका ट्रांसपोर्टिंग हो रहा है, क्या हो रहा है, इसके बारे में डॉक्टर को कोई आइडिया नहीं रहता है। डॉक्टर का काम है उसको जाँच करना है और दवाई लिखना है, ना कि डॉक्टर इसके लिए दोषी है। इसके लिए दोषी वो हैं जो पैकिंग कर रहे हैं और दवाई की सप्लाई कर रहे हैं। ना डॉक्टर खरीदी में भाग ले रहा है, ना कुछ चीज़ों में भाग ले रहा है। खरीदी कंपनी अलग है। पूर्व में भी, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि पूर्व में भी ये घटनाएं हो चुकी है, फिर भी शासन प्रशासन इसमें कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है, और ध्यान दे रहा है तो अलग लेवल पे कि डॉक्टर के ऊपर एक्शन लेकर के पब्लिकली हाईलाइट कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। और डॉक्टर के साथ जो घटना हुई है बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए। हम तुरंत उनकी रिहाई की मांग करते हैं कि डॉक्टर के साथ जो हुआ है वो केस वापस लिया जाए, और एक भयपूर्ण माहौल पर काम करना बहुत टफ है। बिल्कुल, आप लोग जो हैं इन सब परिस्थितियों से गुजरते हैं। सर, आपसे समझना चाहेंगे कि एक घटना हुई मध्य प्रदेश में, 19 बच्चों की जान चली गई, पूरे देश में जो है चर्चा का विषय है, पूरा देश सख्ते में है, कार्रवाइयाँ हुई हैं, लेकिन इस पूरी घटना के पीछे का कारण आप क्या मानते हैं? मैं तो यही समझता हूँ कि डॉक्टर जो है वो अपने बेस्ट ऑफ नॉलेज से जो उसको बन पाता है वो प्रिस्क्राइब करता है। कोई डॉक्टर ये नहीं चाहता है कि मरीज़ का उसमें साइड इफ़ेक्ट हो जाए या मरीज़ का नुकसान हो जाए। कोई ड्रग अगर आ रहा है यहाँ पे, और वो भी 4-4 और 5-5 फेज़, जैसा कि बताया सर ने कि वो ट्रायल होके आ रहा है, तो ये तो मेरे को लगता है कि उस ड्रग कंपनी का फॉल्ट है, और वो ट्रायल का फॉल्ट है, या उन्होंने कुछ मिस लेबलिंग किया है उस ट्रायल के साथ में कि कैसे वो अप्रूव होके यहाँ पे आया है। तो मैं तो समझता हूँ कि डॉक्टर तो ये सब चीज़ें टेस्ट नहीं कर सकता है। जो ट्रायल है वो तो ह्यूमन और एनिमल बेस्ड एक्सपीरियंस पे बेस्ड होता है। तो ये सब चीज़ें अगर कहीं से अप्रूव होके आ रही है तो मुझे ये लगता है कि भाई उस चीज़ का फॉल्ट है ये, ना कि डॉक्टर। फॉल्ट जो है वो स्वाभाविक है कि जो जांच करते हैं, जो टेस्ट करते हैं, वहाँ पर फॉल्ट है। एक बड़ा महत्वपूर्ण वर्ग जो है वो आप लोगों के पास पहुंचता है इलाज कराने के लिए। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उन गरीबों को इलाज भी चाहिए और कोई नुकसान भी नहीं होना चाहिए। तो उन चीज़ों को लेकर डॉक्टर्स को क्या आप जो है सावधानी बरतनी पड़ती है? हमें जैसे कि हमारे पास छोटे छोटे बच्चे आते हैं तो ड्रग डोजिंग का ध्यान रखना पड़ता है कि उनके एज के हिसाब से कि उनको एडिक्वेट दवा भी मिले और उनका इलाज भी हो, और काफ़ी ध्यान दे के हमें इलाज करना पड़ता है बच्चों का। सर, आपसे एक सवाल है कि जो कफ सिरप है वो विवादों में आज नहीं आई है। मध्य प्रदेश में जो घटना हुई है उसके बाद ये विवाद शुरू नहीं हुआ है। कफ सिरप को लेकर विवाद लंबे समय से चलता आ रहा है। कभी वो नशे के लिए उपयोग होती थी, अब चूँकि बच्चों की मौत हो गई तो एक बखेड़ा खड़ा हो गया। इसी चीज़ को हमारे जो सहपाठी हैं वो बताए हैं कि ये डॉक्टरों की गलती नहीं है, ये सिस्टम में जो बैठे हुए हैं उनकी गलती है। वो अप्रूव करके सिस्टम में गवर्नमेंट सप्लाई कर रहे हैं। अभी देखिए पैरासीटामॉल सब जगह डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से लेकर मेडिकल कॉलेज में वापस करना पड़ा। ऐसा क्यों, जबकि बेसिक दवाई है। वैसे सारे ड्रग्स में जो अप्रूव करके सिस्टम जो यहाँ भेज रही है, गवर्नमेंट ही अप्रूव करके सारे गवर्नमेंट सेक्टर में भेज रही है, तो गलती उनकी है, डॉक्टर की गलती नहीं है। वो जो गवर्नमेंट सप्लाई दे रहा है उसको आदमी प्रिस्क्राइब कर रहा है। जब हम पढ़े लिखे डॉक्टर हैं हम उसको बस प्रिस्क्राइब कर रहे हैं। बाकी जो सिस्टम है वो वहाँ से यहाँ तक हमारे पास जो पहुँचा रही है वो सिस्टम की गलती है, जो गवर्नमेंट है।
अच्छा, आप लोग जो पढ़ाई करते हैं तो उसमें ड्रग्स के बारे में भी तो पढ़ाते होंगे कि कौन सा ड्रग्स नहीं देना चाहिए। बिल्कुल, वो तो पहला अध्याय है, मेडिकल फील्ड का पहला अध्याय है कि आपको ये पढ़ाया जाता है कि कौन सी दवाई देनी है, कौन सी दवाई नहीं देनी है, किसको कितनी डोज दी जाती है, ये सब हमारा वो पार्ट है। और ये सब चीज़ों पे हर चीज़ें नकेल कसी हुई हैं। आप हर एक चीज़ों को ऐसे बिना किसी उसके, इसीलिए हम जो है आम जनता को ये बात बोलते हैं कि आप अगर आपको सर्दी हो रखी है, आपको खांसी हो रखी है, तो आप अपने से जाके मेडिकल स्टोर से परचेस न कीजिए। आप एक चिकित्सक को दिखाइए, रजिस्टर्ड डॉक्टर है, वो उसका डोजिंग, किस दवाई को किस मात्रा में चलाना है, वो उसने अपना 5 साल जीवन दिया है, वो चीज़ों में पढ़ा है ताकि मानव शरीर को किसी प्रकार की क्षति ना हो। पर आजकल ये कम्युनिटी प्रैक्टिस भी है, ये तो एक कांड है जिसके कारण से लोग बच्चे जो हैं, ये तो एक फेलवर था सरकार का। पर मैं आम जनता के लिए भी बात बोलना चाह रहा हूँ, ये उनका भी पार्ट है कि आप किसी भी ऐसे मेडिकल स्टोर से जाके सीधा दवाई परचेस मत कीजिए, आप चिकित्सक को दिखाइए, उसके बाद उसका जो प्रॉपर डोजिंग है, कैसे लेना है, उसको पूरा पालन कीजिए। तो ये अवेयरनेस मरीजों में भी होनी चाहिए जो हमारे पास आ रहे हैं, ये उनका पार्ट है ताकि इस प्रकार का बड़ा फेलियर सामने ना आए। ये एक बड़ी समस्या है सर कि ग्रामीण इलाकों में देखा होगा कि वहाँ पर छोटे छोटे क्लिनिक खोल के लोग बैठे हैं, वो कितने एक्सपर्ट हैं, पढ़ाई की है या नहीं की है, उनसे लोग अपना चेकअप करा रहे हैं, इलाज करा रहे हैं, वो कौन सी दवाई दे रहे हैं वो खा रहे हैं, ज़्यादातर लोग उससे ठीक भी हो जा रहे हैं। देखिए, ये सब चीज़ें तो शासन का मामला है इसमें। और बाकी जो हम बात करेंगे कि जो दवाइयाँ सप्लाई है उसमें ध्यान देना चाहिए शासन को कि दवाई सप्लाइयों को चयन प्रॉपर हो, क्योंकि एक शहर से लेकर गांव तक के जो हमारे चिकित्सक बैठे हुए हैं अलग अलग पेरीफेरी में, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र या मेडिकल कॉलेज में, तो उनको दवाई कहाँ से सप्लाई हो रही, कैसे सप्लाई हो रही, ये नहीं पता चल पाता है। चाहे पेरीफेरी की बात करें या मेडिकल कॉलेज की, इसमें मेन यही रहता है कि डॉक्टर के पास दवाई वो प्रिस्क्रिप्शन करते हैं, वो दवाई आदमी लेकर खाता है। और ऐसा जो घटनाएं हो रही, ये बिल्कुल भी दुखद घटनाएं हैं, ये घटनाएं बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल घटनाएं नहीं होनी चाहिए, लेकिन सर लापरवाही जो है बता दी जाती है। जैसे मध्य प्रदेश में ही आपने कार्रवाई का विरोध किया कि डॉक्टर की कोई गलती नहीं, ठीक है मान लेते हैं डॉक्टर की कोई गलती नहीं है, जिनकी गलती है वो इस तरीके की कार्रवाई करके बच जाएंगे क्या? मुझे नहीं लग रहा है कि वो मतलब सरकार का जिस प्रकार से रवैया है कि भाई डॉक्टर को आप सस्पेंड कर दिए, सस्पेंड करने के बाद उनके ऊपर एफआईआर कर दिए। एफआईआर तो उनके ऊपर होना चाहिए, मैं तो बोलता हूँ स्वास्थ्य मंत्री के ऊपर भी एफआईआर होना चाहिए, क्योंकि जिम्मेदारी उनकी है। आपको जनता ने चुना है, आपको स्वास्थ्य मंत्री जनता ने इसलिए बनाया है, माना इसलिए है कि स्वास्थ्य में कुछ भी गड़बड़ी हो रही है तो उसके लिए जिम्मेदार स्वयं आप होंगे और आपको ये जिम्मेदारी उठानी चाहिए। लेकिन आपने क्या किया, बलि का बकरा हमेशा डॉक्टर को बनाया जा रहा है, ये शताब्दियों से चला जा रहा है। आप 2014 का नसबंदी कांड, जो नसबंदी कांड नहीं था वो सिप्रोसिन कांड था, जिसमें एल्युमिनियम फॉस्फाइड नामक एक जो है मानी कि जो दवा रहती है वो मिलाई गई थी, तो उसमें डॉक्टर को बदनाम किया। यहाँ पे भी डॉक्टर को ऊपर एफआईआर हुआ, डॉक्टर को हाईकोर्ट तक जाना पड़ा, हाईकोर्ट में बेल हुआ, फिर डॉक्टर का जो उस डॉक्टर का केस है वो ख़त्म हुआ। लास्ट में क्या हुआ, डॉक्टर बरी हुआ, डॉक्टर अपने आप को, लेकिन उसके पहले जो जितनी बदनामी हुई, स्वास्थ्य विभाग की बदनामी हुई, उस डॉक्टर की बदनामी हुई, उसकी क्षतिपूर्ति कौन करेगा? अभी जो डॉक्टर अंदर मतलब जिनके ऊपर एफआईआर हुआ है, इन पूरे देश में उनका नाम चल रहा है, उनका बदनामी हो रहा है, उसके लिए जिम्मेदार कौन होगा? और जो जिम्मेदार अफसर है वो तो दब गए ना, छुप गए, तो उनके ऊपर कार्रवाई कौन करेगा? तो हमारी डिमांड है कि जितने भी मरीज जिनके बच्चे की मृत्यु हुई है उनको सरकार द्वारा क्षतिपूर्ति दिया जाए, और उन डॉक्टर जिनके ऊपर एफआईआर हुआ है उनको बाइज्जत जो है मतलब उनको एफआईआर, उनके ऊपर जो लगाई गई एफआईआर है उसको वापस लिया जाए। आप लोग जो हैं डॉक्टरी पेशा से हैं, हर बार आपसे जब जिससे भी मैं बात कर रहा हूँ वो सिर्फ ये बता रहा है कि डॉक्टर की गलती नहीं है, ठीक है मान भी लेते हैं, गलती किसकी है, इस पर कार्रवाई कौन करेगा, ये थोड़ा सा समझना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये पहली बार नहीं है कि डॉक्टर पे कार्रवाई होगी बात खत्म होगी। नहीं, ये तो जैसे डॉक्टर हीरा ने बताया कि ये स्वास्थ्य मंत्री अगर स्वास्थ्य मंत्री बने हैं तो उनकी जिम्मेदारी होती है नैतिकता के अनुसार उनको खुद को आगे आके बताना चाहिए कि स्वास्थ्य विभाग कौन संभाल रहा है, सीजीएमएससी कौन संभाल रहा है, जो दवाइयाँ आ रही हैं सीजीएमएससी के थ्रू आ रही हैं, कोई डॉक्टर अपना पर्सनल प्राइवेट प्रैक्टिस से ख़रीद के या कोई प्राइवेट दवाई दुकान से ख़रीद के तो नहीं बांट रहे वहाँ पर। भाई जो भी सरकार दवाई दे रही है वही दवाई वहाँ बांटी जा रही है, तो ये तो सीधे सीधे सीजीएमएससी और स्वास्थ्य मंत्रालय के ऊपर सवाल आता है। और डॉक्टर को चूँकि सॉफ्ट टारगेट बनाने की प्रथा चली आ रही है पुराने समय से, ये प्रथा को बंद करने का समय आ गया है। और जैसे कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री बोलते हैं कि न्यू इंडिया है, तो वैसे ही न्यू डॉक्टर्स हैं,
तो अब ये झेलने वाली बात अब नहीं चलेगी। नहीं, ये वाकई बहुत महत्वपूर्ण बात है। न्यू इंडिया की बात होती है, दवाइयों की बात होती है, और हर बार जो है एक कार्रवाई करके जनता का आक्रोश कम कर दिया जाता है। जनता को ये समझ में आ गया कि बड़ी कार्रवाई हो गई है, डॉक्टर की गिरफ्तारी हो गई है, अब सरकार कार्रवाई कर रही है। लेकिन ये चीज़ें रोकी कैसे जा सकती हैं? जनता की तरफ से क्या कोई कदम उठना चाहिए? इसके लिए तो सबसे पहले मैं यही चाहूँगा कि सरकार और जनता, जैसे ताली भी बजती है तो दो हाथों से बजती है, ऐसे ही दोनों लोगों को का सपोर्ट ज़रूरी है, सरकार को भी और जनता को भी। दोनों साइड से अवेयरनेस होना चाहिए, जागरूकता दोनों साइड से होना चाहिए। सरकार को चाहिए कि इस जो लोग माल प्रैक्टिस करते हैं या सही तरीके से दवाइयाँ नहीं लिख रहे, उस पर कार्रवाई होना चाहिए। ऐसे ही जनता को भी चाहिए कि आप सही जगह से सही डोज में चिकित्सकीय परामर्श ले, अपने से खुद से चिकित्सक बनने का प्रयास ना करें। बिल्कुल, ये जनता के लिए राय है। डॉक्टर साहब, एक सवाल फिर से मेरे जहन में आ रहा है कि आखिरी में घूम फिर के जब कोई बड़ा कांड हो जाता है, जब कोई बड़ी गड़बड़ी हो जाती है, तो फिर कार्रवाइयाँ होने लगती हैं। जो अवेयरनेस आज सरकारें दिखा रही हैं, आज जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, पूरा सिस्टम के खिलाफ जो है पड़ताल की जा रही है। अब वो तमिलनाडु भी एक SIT भेजी जाएगी, वो कंपनी की भी जाँच होगी। ये जाँच पहले भी तो की जा सकती थी। हाँ बिल्कुल, ये जांच पहले भी की जा सकती थी। पहले और आज के ज़माने में अंतर है कि पहला चीज़ ये क्या है कि अभी सोशल मीडिया का ज़माना है। छोटा सा चीज़ अगर किसी देश के किसी कोने में होता है तो जल्दी फैल जाता है। दूसरा, जनता भी जागरूक हो चुकी है, जनता को पता है कि हमने वोट किसको दिया है और कौन सबसे बड़ा इस कांड के लिए जो है जिम्मेदार है। तो कहीं ना कहीं प्रशासन इसमें दबाव में आता है और वो कार्रवाई करने के लिए जो है उनके हाथ जो है खड़े हो जाते हैं कि हमको कार्रवाई करना ही है, ऐसा करके तब कहीं जाकर जो है जांच आगे बढ़ती है। लेकिन वही है, आज भी, पहले भी बोल रहा हूँ, आज भी वही चीज़ है कि हॉस्पिटल में अगर कुछ भी गड़बड़ी होती है तो लोग जो है हॉस्पिटल किस स्वास्थ्य मंत्री के अंडर में है, किस स्वास्थ्य सचिव के अंदर में है, वो नहीं देखते। वो क्या देखते हैं, वहाँ पे काम कर रहे हुए डॉक्टर को देखते हैं कि ये डॉक्टर साहब जो है हॉस्पिटल चला रहे होंगे, यही डॉक्टर साहब जो दवाई लाते होंगे कहीं से खरीद के, यही डॉक्टर साहब जो है वो कंपनी जाते होंगे जहाँ पे वो दवाई बनता होगा, वही चेक करते होंगे, वही लाते होंगे। अल्टीमेटली डॉक्टर के ऊपर FIR होता है। ये डॉक्टर महत्वपूर्ण बात कही कि आखिरी में जो लोग हैं, जो ग्रामीण इलाके के लोग इलाज कराने आते हैं, उनको नहीं पता कि स्वास्थ्य मंत्रालय का क्या काम है, स्वास्थ्य सचिव का क्या काम है, कौन कौन से डिपार्टमेंट होते हैं इनमें। उनको सिर्फ दिखता है डॉक्टर जो इलाज कर रहा है। आपसे भी मेरा वही सवाल है कि कार्रवाइयाँ होती हैं, लेकिन घटनाक्रम के बाद देखिए, पता सबको है, लेकिन उनको डिमोरलाइज करके लोग एक माहौल तैयार कर देते हैं कि ये जो घटना हुआ है डॉक्टर के द्वारा हुआ है। पता सबको है कि जनता जब चुनती है सरकार तो उनको पता रहता है कि ये हमारे स्वास्थ्य मंत्री बने हैं, ये हमारे स्वास्थ्य सचिव बने हैं और ये अधिकारी हैं, सारी चीज़ पता रहता है। लेकिन जो निकट में डॉक्टर रहते हैं, जो वहाँ के प्रभारी रहते हैं, उनके ऊपर कार्रवाई करके पब्लिकली ये दिखा दिया जाता है कि ये सारी कार्रवाई, मतलब सारी गलतियाँ इनकी है। और जब उनको पब्लिक जानते रहता है और उनके ऊपर कार्रवाई हो जाता है तो पब्लिक को ये लगता है कि एक बड़ा कार्रवाई हुआ है। पब्लिक को इससे मतलब ही नहीं रहता कि क्या हुआ है, कैसे हुआ है, लेकिन एक कार्रवाई हुआ है और वाहवाही लूट लेते हैं उन लोग। ये होता है मेन। देखिए सर, विवाद अपनी जगह है। कार्रवाई हुई, गिरफ्तारी हुई, फिर कहीं SIT जाएगी, कार्रवाई करेगी, जिस कंपनी ने दवाई बनाई है उसको बैन कर दिया जाएगा, उसके ऊपर कई तरह के आरोप लगेंगे कि लेकिन जिन परिवारों के बच्चे चले गए उनके लिए सरकारें क्या कर सकती हैं? ये तो मेनली जिसको वोट दिया गया है उसी का मतलब जिम्मेदारी है और उसको अपना जिम्मेदारी अच्छे से निभाना चाहिए। बाकी जनता तो बाद में भी फैसला कर ही सकती है 5 साल बाद। ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात निकल कर आई है कि जनता जो है आजकल समझदार हो गई है। कभी भी कोई भी घटनाक्रम होता है तो पिछले अगर हम 10-15 सालों के चुनाव के रिजल्ट देखें, नतीजे देखें, तो उसका परिणाम अलग अलग राज्यों में देखने को मिला है कि पब्लिक लास्ट तक आजकल कुछ नहीं बोलती, लेकिन जब वोट करती है तो उस दौरान पब्लिक का मूड समझ में आता है कि उन्होंने किस आधार पर वोट किया। आपसे आखिरी टिप्पणी लेना चाहूँगा सर, बहुत सारी बातें उठती हैं, आखिरी में घूम फिर के डॉक्टर्स जो है वो जिम्मेदार ठहरा दिए जाते हैं। अब चूँकि शुरुआती तौर पर आपको ही जिम्मेदार ठहरा कर लोगों को शांत किया जा सकता है, ये बहुत अच्छा तरीका है, लेकिन लोगों को और कौन कौन सी चीज़ों की आवश्यकता है कि वो इन सब घटनाक्रमों से बच सकें? देखिए, ये पार्ट अवेयरनेस का है। मैं पहले भी इस बारे में बहुत बार बोला हुआ हूँ कि ये आपकी भी जिम्मेदारी है, जो मरीज़ है उसकी जिम्मेदारी है कि वो अपने चिकित्सक हैं उसको पहचाने, किसी भी झोला छाप के पास ना जाएं कि झोला छाप, क्योंकि वो सिर्फ
ऐसे ही पढ़ा हुआ है, उसको कुछ नॉलेज नहीं है कि कौन सी दवा कितनी दवा मात्रा में देनी है, कौन से बीमारी पे कौन तो सी दवा गूगल से भी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और कुछ लोग अभी प्रैक्टिस में भी है मॉडर्न एज में। पहले तो ये झोला छाप वाला था, वो तो गांव और पूरा जो गरीब है वो लोग कर रहे हैं। अभी ऐसा एक ट्रेंड हो गया कि लोग पहले गूगल करके आ रहा है, उसको पूरा पता है कि ये दवा ये दवा ये दवा। ये सारी चीज़ें लास्ट में यही पहुंचाती हैं, आप ओवर टॉक्सिसिटी डग की ओवर टॉक्सिसिटी से मरेंगे, या फिर ऐसी चीज़ें कॉन्सिक्वेंस सामने आते जाते हैं। तो मेरा इसमें यह है कि अगर कम्युनिटी में भी अगर हम ये बात रखें तो लोगों को अवेयर होना चाहिए कि हमको जो है चिकित्सक को दिखाना है, उसके बाद ही किसी प्रकार की दवाइयाँ हमको सेवन करना है। किसी भी कोई दवाइयों को सीधा मेडिकल स्टोर से खरीद के हम खा लिए या फिर किसी और अनथराइज डॉक्टर से हम मिलकर उसको खा लिए, तो ये अल्टीमेटली आपका नुकसान ही करेगा। इससे आपकी बेहतरी, खासतौर पर जब बच्चों की सेहत का सवाल हो तो और ज़्यादा। बच्चों के मामला पे तो आपको मैं हर उन पिताजी को ये सजेशन देना चाहता हूँ कि अगर आपका बच्चा है और 11, 12, 15 साल से नीचे है तो आप तो और सेंसिटिव जोन पे हैं, क्योंकि उसमें तो दवाइयों को एक एक छोटी छोटी मात्रा को कैलकुलेट करके दिया जाता है। तो आपको तो चिकित्सक का सलाह लेना ही है, वो आपके लिए तो कंपल्सरी, उसमें तो कोई नहीं। बट ये हमारी कम्युनिटी प्रैक्टिस होनी चाहिए कि हम चिकित्सक के सलाह के बिना किसी प्रकार की कोई दवाइयाँ ना लें। बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। मध्य प्रदेश में एक बड़ी घटना हुई, उसमें बच्चों की मौत हुई। बच्चों की मौत के बाद बड़ी बड़ी कार्रवाई करने का दावा किया जा रहा है। कार्रवाइयाँ हो रही हैं, SIT बन रही है, डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई हुई है, स्वास्थ्य सचिव के खिलाफ कार्रवाई हुई है। लेकिन सवाल ये है कि जो 19 बच्चों की मौत हो गई है उसका असली जिम्मेदार कौन है और उस पर कब कार्रवाई होगी। रही बात डॉक्टर्स की या मरीजों की या आम जनता की, तो उनको विशेष तौर पर ध्यान देने की आवश्यकता है कि अगर वो कहीं कोई इलाज कराने जा रहे हैं तो वो बहुत सारी पड़ताल खुद से कर लें कि कौन सा डॉक्टर अच्छा है, डॉक्टर को नॉलेज है या नहीं है। रही बात सरकारी अस्पतालों की, तो सरकारी अस्पतालों में भी बहुत सारी गड़बड़ियाँ हुई हैं और आखिरी में उन गड़बड़ियों पर कार्रवाइयाँ हुई हैं जो वाकई ज़िम्मेदार थे। लेकिन शुरुआती तौर पर तो डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई हो गई, लेकिन बाद में क्या इस पूरे मामले में बड़ी कार्रवाई होगी, ये आने वाला समय बताएगा। जनता बोले में आज के लिए इतना ही। अगले किसी और मुद्दे के साथ, किसी और विषय के साथ आपसे जुड़ेंगे। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। वीडियो जर्नलिस्ट प्रमोद देवांगन के साथ अंकुश शर्मा, न्यूज़ स्टेट मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़।